सभी दोस्तों को नमस्कार, आदाब और सत श्री अकाल। दोस्तों, यह हरसिंगार का पौधा है। इस तरह से हरसिंगार का पौधा होता है। ये हरसिंगार है। हरसिंगार का पौधा बुखार, जोड़ों का दर्द, खांसी, पेट में कीड़े, त्वचा संबंधी और खास श्वास संबंधी अनेक बीमारियों में लाभ पहुंचाता है। बुखार, खांसी, गठिया में 2-3 पत्तियां मसलकर पानी में उबालें और पिएं। उसमें शहद या तुलसी भी मिला सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।